ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ଆମେ ଟୁଲବାରର କିଛି ଅପସନ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲେ, ଯେମିତିକି ଫଣ୍ଟ ନେମ୍, ଫଣ୍ଟ ସାଇଜ୍, ବୋଲ୍ଡ, ଇଟାଲିକ୍ ଏବଂ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଇତ୍ୟାଦି, ଏବଂ ତାହାର ବ୍ୟବହାର କେଉଁଠାରେ କରାଯାଏ ତାହା ମଧ୍ୟ ଶିଖିଥିଲେ। ତେବେ ତୁମ ସମସ୍ତଙ୍କର ମନେ ଅଛି କି ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ କ'ଣ ସବୁ ଶିଖିଥିଲ? କ୍ଲାସ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। ତୁମେ କହିପାରିବ କି ସଫ୍ଟୱେୟାର କ'ଣ ଅଟେ? ସଫ୍ଟୱେୟାର ଏକ ଏମିତି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଯାହାକୁ ଆମେ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ଇନଷ୍ଟଲ କରି ଆମର ଦରକାର ହୋଇଥିବା ସମୟରେ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିଥାଉ। ତୁମେ କହିପାରିବ କି ରାଇଟର ଫାଇଲର ଅଲଗା ନାମ କ'ଣ ଏବଂ ରାଇଟର ଫାଇଲକୁ ଆମେ କେତେ ପ୍ରକାରରେ ଓପନ୍ କରିପାରିବା? ରାଇଟରକୁ ଟେକ୍ସଟ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଏ ଏବଂ ଆମେ ଏହାକୁ ବହୁତ ମାଧ୍ୟମରେ ଓପନ୍ କରିପାରିବା। ଫର୍ମାଟିଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍ କ'ଣ କହିପାରିବ କି? ଫର୍ମାଟିଂ ଟୁଲ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ଆମେ ଚାହୁଁଥିବା ଟେକ୍ସଟରେ ବହୁତ କିଛି ଚେଞ୍ଜେସ୍ କରିପାରିବା, ଯେମିତିକି ଫଣ୍ଟ ନେମ୍, ଫଣ୍ଟ ସାଇଜ୍, ବୋଲ୍ଡ, ଇଟାଲିକ୍, ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍, କଲର୍ ଇତ୍ୟାଦି। ଟେକ୍ସଟ ବାଉଣ୍ଡ୍ରି କ'ଣ? ଟେକ୍ସଟ ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ଆମକୁ ରାଇଟର ପେଜ୍ର ଭିତରେ ଲେଖିବା ପାଇଁ ସାହାଯ୍ୟ କରିଥାଏ। ରୁଲର କ'ଣ ଅଟେ? ରୁଲର ଏକ ସ୍କେଲ୍ ଭଳି ଅଟେ। ଏହାକୁ ଆମେ ଆମ ରାଇଟରର ପେଜ୍ରେ ଦୁଇ ପାଖରେ ଦେଖିପାରିବା। ଏହା ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଅଟେ, ହରାଇଜଣ୍ଟାଲ ଏବଂ ଭର୍ଟିକାଲ। ଏର କି କେତେ ପ୍ରକାର ଅଛି ଏବଂ ତାହାର ବ୍ୟବହାର କ'ଣ ପାଇଁ କରାଯାଏ? କର୍ସର୍କୁ ରାଇଟର ପେଜ୍ରେ ଗୋଟିଏ ଜାଗାରୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଜାଗାକୁ ନେବା ପାଇଁ ଏର କିକୁ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ, ଏବଂ ଚାରି ପ୍ରକାରର ଏର କି ରହିଛି, ଅପ୍, ଡାଉନ୍, ଲେଫ୍ଟ ଏବଂ ରାଇଟ୍ ଏର କି। ଏବେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ରାଇଟର ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କର। ଯଦି ରାଇଟର ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି, ତେବେ ଧ୍ୟାନ ଦେଇ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ କେମିତି ଓପନ୍ କରାଯାଏ ତାହା ଶିଖ। ଏବେ ଆମେ ଓପନ୍ ଅଫିସକୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ମାଧ୍ୟମ ଶିଖିବା। ଏଥିପାଇଁ ତୁମ ଡେସ୍କଟପ୍ରେ ଥିବା ଓପନ୍ ଅଫିସ୍ ଫାଇଲ୍ଟିକୁ ଦେଖ ଏବଂ ଏହାକୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ନିଜର ପଏଣ୍ଟର କିମ୍ବା କର୍ସର୍କୁ ଏହା ପାଖକୁ ନେଇ ଡବଲ୍ କ୍ଲିକ୍ ଏହା ଉପରେ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ୱିଣ୍ଡୋ ଆସିବ, ଯେଉଁଥିରେ ତୁମେ ଓପନ୍ ଅଫିସର ବିଭିନ୍ନ କମ୍ପୋନେଣ୍ଟସ ଗୁଡ଼ିକ ଦେଖିପାରିବ। ଏହାକୁ କ୍ୱିକ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋ କୁହାଯାଏ, ଏବଂ ଏଥିରେ ଥିବା ଟେକ୍ସଟ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପସନକୁ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ଓପନ୍ ଅଫିସ ରାଇଟରର ପେଜ୍ ଓପନ୍ ହୋଇଯିବ। ଆଜିର କ୍ଲାସରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଫର୍ମାଟିଂ ବାର୍ର ରହିଯାଇଥିବା ବିଷୟଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ କ'ଣ ଅଟେ ଏବଂ ଏହା କେତେ ପ୍ରକାର ଅଟେ, ଫଣ୍ଟ କଲର୍ କ'ଣ ଏବଂ ଆମେ ଏହାର ବ୍ୟବହାର କ'ଣ ପାଇଁ କରୁ, ହାଇଲାଇଟିଂ କଲର୍ କ'ଣ ଏବଂ ଆମେ ଏହାର ବ୍ୟବହାର କ'ଣ ପାଇଁ କରୁ, ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ କ'ଣ ଅଟେ ଏବଂ ଆମେ ଏହାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି ଏବଂ କ'ଣ ପାଇଁ କରୁ, ଏବଂ ବୁଲେଟ୍ସ ଏବଂ ନମ୍ବରିଂର ବ୍ୟବହାର କେମିତି ଆଉ କାହିଁକି କରନ୍ତି ତାହା ମଧ୍ୟ ଶିଖିବା। ଆସ ପ୍ରଥମେ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ କ'ଣ ଏବଂ କେତେ ପ୍ରକାରର ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଅଛି? ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂର ଗୋଟିଏ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାଗ ଅଟେ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଲେଖିଥିବା ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ତୁମ ଅନୁସାରେ ସେଟ୍ କରିପାରିଥାଉ। ଆମେ ଆମର ପେଜ୍ରେ ଯେଉଁଠାରୁ ଲେଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁ ତାହାକୁ
आमे अलाइनमेंट रो व्यवहार करी सेट करी परिबा एहार अर्थ तुमे तुमरो टेक्स्ट को पेज रे बामो पाखरे डाहाण पाखरे किंबा मझीरे जेउठारे रखिवा पई चाहुछो सेठारे रखी परिबो। अलाइनमेंट चारि प्रकार अटे ताहा हैला लेफ्ट अलाइनमेंट राइट अलाइनमेंट सेंटर अलाइनमेंट एवं जस्टिफाई अलाइनमेंट। आस बर्तमान आमे अलाइनमेंट को केमिति व्यवहार करंती ताहा सिखिबा। तेबे प्रथमे आमे लेफ्ट अलाइनमेंट विषय रे सिखिबा। लेफ्ट अलाइनमेंट रो व्यवहार द्वारा आमे देखि परिबु कि आमर टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ राइटर पेज रो बाम पाखरु टाइप होउची एवं तुमे जेउ टेक्स्ट पाराग्राफ लेखिबो ताहा बाम पाखरु टाइप हेबो। राइटर रो फाइल रे लेफ्ट अलाइनमेंट आगरो सिलेक्ट होई रही थाए। तेबे राइटर रे तुमे जेते बेले टाइप करिबा आरंभ करिबो ताहा बाम पाखरु टाइप हेबो एवं तुमरो कर्सर मध्य बाम पाखरे रही थाए। एहारो शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस एल। एही विषय रे सिखिबा पई देखा जाइतिबा वीडियो को देखो। एबे आमे एही वीडियो देखि लेफ्ट अलाइनमेंट विषय रे सिखिबा। राइटर फाइल रे लेफ्ट अलाइनमेंट पूर्वरु सिलेक्ट होई रही थाए। एहा द्वारा तुमे जेते बेले टाइपिंग आरंभ करिबो तुमरो लेखा गुडीक बामो पाखरु आरंभ हेबो जों भली तुमे वीडियो रे देखि पारुछो। लेफ्ट अलाइनमेंट को तुमे लेखिबा परे किंबा लेखिबा पूर्वरु सिलेक्ट करि पारिबो। एहा द्वारा तुमे तुमरो लेखा गुडीक बामो पाखकु आनी पारिबो। एबे आमे सेंटर अलाइनमेंट विषय रे सिखिबा। सेंटर अलाइनमेंट रो व्यवहार द्वारा तुमे तुमरो टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ को पेज रो मिडिल किंबा मझी को आनी परिबो किंबा पेज रो मझी रो टाइप करिबा आरंभ करि परिबो। आमे सेंटर अलाइनमेंट को हेडिंग किंबा टाइटल लेखिबा पई मध्य व्यवहार करि परिबा। एहा पई शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस ई। एही विषय रे सिखिबा पई देखा जाइथिबा वीडियो को देखो। एही वीडियो देखि आमे सेंटर अलाइनमेंट विषय रे सिखिबा। सेंटर अलाइनमेंट द्वारा तुमे तुमरो लेखा को पेज रो मझी को आनी पाइबो। एबे वीडियो रे देखा जाइथिबा भली निजरो कर्सर किंबा पॉइंटर को सेंटर अलाइनमेंट ऑप्शन पाखो को नियो एवं गोटिए थरो बामो बटन को दबाओ। एहा द्वारा सेंटर अलाइनमेंट सिलेक्ट होई जिवो। एबे तुमे जदि टाइपिंग आरंभ करिवो तेबे एहा पेज रो मझिरु ही आरंभ हेबो जेउं भली तुमे वीडियो रे देखि पारुछो। सेंटर अलाइनमेंट को तुमे टाइपिंग पूर्वरु किंबा टाइपिंग परे मध्य सिलेक्ट करि पारिवो। राइट अलाइनमेंट रो व्यवहार द्वारा तुमे तुमरो टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ को पेज रो डाहाण को आनी परिबो। जेते बेले तुमे राइट अलाइनमेंट को सिलेक्ट करिबो तुमे लेखितबा टेक्स्ट गुडी को पेज रो डाहाण पाखो को आसी जिवो किंबा तुमे जहा भी टाइप करिबो ताहा बामरु डाहाण आड़ को आसी जिवो। राइट अलाइनमेंट रो शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस आर बटन। अलाइनमेंट फॉर्मेटिंग को तुमे तुमरो टेक्स्ट को सिलेक्ट करी किंबा बिना सिलेक्ट करी मध्य व्यवहार करी परिबो। एही विषय रे सिखिवा पई देखा जाइतिबा वीडियो को देखो। एबे एही वीडियो देखि आमे राइट अलाइनमेंट विषय रे सिखिबा। राइट अलाइनमेंट द्वारा तुमे तुमरो लेखा गुडी को पेज रो डाहाण पाखो को आनी परिबो। एबे वीडियो रे देखा जाइथे भली निजरो कर्सर किंबा पॉइंटर को राइट अलाइनमेंट ऑप्शन पाखो को नियो एवं गोटिए थरो क्लिक करो। एहा द्वारा राइट अलाइनमेंट सिलेक्ट होई जिवो। एबे तुमे देखि पारिबो वीडियो रे देखाइथे भली जेते बेले तुमे टाइपिंग आरंभ करिवो एहा
पेजर डाहाण पाखरु आरंभ हेबो एवं लेखा उडीको डाहाणरु बामो पाखुको आसिबो। राइट अलाइनमेंट को तुम्हें टाइपिंग करिबा पूर्वरु किंबा परे मध्ये सिलेक्ट करि परिबो। आमे जस्टिफाई अलाइनमेंट को व्यवहार करी सब लाइन को एका भली करि परिबा। एहा द्वारा लाइन गुड़िक बाम पाखरु समान जगार आरंभ हो डाहाण रे समान जगार शेष होइथाय। जस्टिफाई अलाइनमेंट को सिलेक्ट करिबा द्वारा सबु लाइन समान होइजिबो एवं सबु टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ पेज रो बाम पाखरे आसीजिबो। एहारो शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस जे बटन। एही विषय रे सिखिवा पई देखा जाइतिबा वीडियो को देखो। एही वीडियो देखि आमे जस्टिफाई अलाइनमेंट विषय रे सिखिबा। जस्टिफाई अलाइनमेंट द्वारा आमे आमर पेज रे थिबा समस्त लाइन गुड़ी को गोटिए समान आकार रे करि परिथाउ। एबे वीडियो रे देखाइ दे भळी निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को जस्टिफाई अलाइनमेंट ऑप्शन पाख को नियो जेउ भळी वीडियो रे देखा जाय छी एवं एहा को गोटिए थारो क्लिक करो। तुमे देखि परिबो एहा द्वारा तुमर समस्त लाइन गुड़िक गोटिए आकार रे होई जिवो। अर्थात वीडियो रे देखाई दे भळी एहा बाम पाख को आसी जिवो। जस्टिफाई अलाइनमेंट को तुमे टाइपिंग करिबा आरंभरो किंबा टाइपिंग करिया परे मध्ये व्यवहार करि परिबो। तापरे तुमे सबु एही पेज रे थिबा टेक्स्ट को डिलीट करो। वर्तमान तुम आगरे दिया जाइथिबा पाराग्राफ को टाइप करो एवं टाइप करि सेल्ला परे पाराग्राफ को सिलेक्ट करो। तुमे एही पाराग्राफ को फॉर्मेटिंग करिबो। बुलेट ऑप्शन भितरे बहुत गुड़िए बुलेट रही थाए आउ सही गुड़िक सिंबल भली अटे। एही वीडियो द्वारा आमे आमर लाइन किंबा पाराग्राफ रो आगरे केमिति बुलेट किंबा नंबर को इनसर्ट करंती ताहा सिखिबा। एबे एही वीडियो देखि आमे आमर राइटर पेज रे कोनसे लाइन किंबा पाराग्राफ रे किपरी नंबर एवं बुलेट गुड़ी को इनसर्ट करा जाए ताहा सिखिबा। एथिपाई प्रथमे तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को लाइन रो आरंभ को नियो जेउंबळी वीडियो रे देखा जायछि एवं गोटे थरो क्लिक करो। एहा परे बुलेट किंबा नंबर को इनसर्ट करिया पई निजरा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार रे थिबा बुलेट ऑप्शन पाखो को नियो जेउं भळी वीडियो रे देखा जायछि एवं गोटे थरो क्लिक करो। तुमे देखि परिबो तुमे चाहुतिबा जागा रे गोटे बुलेट अर्थात सिंबल आसी जायछि एवं तुमे देखि परिबो एठारे गोटे छोट बॉक्स मध्ये ओपन होईछि जेउं थिरे किछि ऑप्शन रहीछि। एबे वीडियो रे देखाइथिया भळी एही ऑप्शन पाखो को निजर पॉइंटर किंबा कर्सर को नियो जोंठार बुलेट एवं नंबरिंग लेखा जायछि एवं गोटे थरो क्लिक करो। तुमे देखि परिबो एहा द्वारा गोटे छोट बॉक्स ओपन हेबो जोंठार विभिन्न प्रकार बुलेट गुड़ी को रहीछि। एहिठारे तुमे निजो इच्छा अनुसार कौनसी गोटे स्टाइल रो बुलेट को सिलेक्ट करि परिबो एवं एथि पई एहा को गोटे थरो क्लिक करिया पई हेबो एहा उपरे एवं ता परे ओके बटन को गोटे थरो दबाओ। एहा द्वारा तुमे चाहुतिबा बुलेट तुमर लाइन किंबा पाराग्राफ रो आरंभ को आसी जिवो। एबे आमे नंबर को किपरी इनसर्ट करा जाए ताहा सिखिबा।
एथिपाई तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को लाइन रो आरंभ को आनी गोटे थर सिलेक्ट करो तापरे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार रे थिबा नंबर ऑप्शन पाख को नियो एवं गोटे थर क्लिक करो जेम भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो एहा द्वारा तुम्हारो लाइन आरंभ रे नंबर आसी जिवो एवं गोटे छोट बॉक्स मध्य ओपन हेब जेउथिरे बुलेट एवं नंबरिंग पई ऑप्शन आसीबो निजर पॉइंटर किंबा कर्सर को बुलेट एवं नंबरिंग ऑप्शन पाखो को नियो एवं गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा गोटे बॉक्स ओपन हेब जेउथिरे विभिन्न प्रकार नंबर टाइप बुलेट तुम्हें देखि परिबो एबे नंबरिंग टाइप ऊपर क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार स्टाइल रो नंबर तुम आगरे आसी जिवो एवं एठारे आउटलाइन पई मध्य विभिन्न प्रकार ऑप्शन तुम्हें देखि परिबो तासो ग्राफिक्स पई मध्य विभिन्न प्रकार ऑप्शन देखि परिबो एठारे निज इच्छा अनुसार कोनसी गोटे को सिलेक्ट करि परिबो एबे नंबर ऐड करिया पई कौन से गोटे नंबर को सिलेक्ट करो जो भाई वीडियो रे देखि पार छो तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करी थिबा नंबर भली गोटे नंबर तुम लाइन रो आरंभ को आसी जाई छी सेही भली तुम्हें अन्य लाइन किंबा पाराग्राफ रे मध्य नंबर एवं बुलेट गुड़ी को इनसर्ट करी परिबो एबे जदी आउथरे तुम्हें नंबर बटन ऊपर क्लिक करू छो तबे पूर्वर सिलेक्ट करथिबा नंबर ऑप्शन भली कोटे नंबर आसी जिवो एबे जदि पुनर्बार तुम्हें बुलेट ऑप्शन को सिलेक्ट करिवो तबे पूर्वर सिलेक्ट करथिबा बुलेट भली बुलेट तुम लाइन आरंभ को आसी जिवो जेउ भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो एही परि भाबरे तुम्हें बुलेट एवं नंबर गुड़ी को इनसर्ट करि परिबो तुम्हारा लाइन किंबा पाराग्राफ रे एबे जदि तुम्हें पाराग्राफ रो शेष को जाई एंटर बटन दबाउ छो तेबे पूर्वरो सिलेक्ट करथिबा बुलेट भली बुलेट रो ऑप्शन आसी जिवो जेउ भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो फॉन्ट कलर टेक्स्ट रो कलर को चेंज करिबारे सहाय्य करिथाय आसो एही वीडियो द्वारा कोनसे लाइन किंबा पाराग्राफ रो कलर को केमिति चेंज करंती ता सिखिबा एबे एही वीडियो देखि आमे फॉन्ट कलर को किपरि चेंज करा जाय ता सिखिबा एथि पई प्रथमे तुमे तुम्हारा पाराग्राफ को सिलेक्ट करो सिलेक्ट करिया पई कंट्रोल एवं ए बटन को दबाओ जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी ता परे फॉन्ट कलर को चेंज करिया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉन्ट कलर ऑप्शन पाखो को नियो एवं सेठार थिबा ड्रॉप डाउन आइकन को गोटिए थरो क्लिक करो तमे सेठारु गोटिए कलर को सिलेक्ट करो एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो तुमे लेखिथिबा टेक्स्ट रो कलर चेंज होई जाय छी एही परि भाबरे तुम्हें फॉन्ट कलर को व्यवहार करि परिबो एबे आसो हाइलाइटिंग कलर विषय रे सिखिबा हाइलाइटिंग कलर द्वारा तुम्हें संपूर्ण लाइन किंबा पाराग्राफ रो बैकग्राउंड कलर चेंज करि परिबो जदि तुम्हें ताहा मध्य रे किछि स्पेस देई थिबो ताहा मध्य कलर होई जिवो एही वीडियो को मन देई देखो एवं हाइलाइटिंग कलर ऑप्शन रो व्यवहार किपरि करा जाय सिखो एबे एही वीडियो देखि आमे हाइलाइटिंग कलर किपरि व्यवहार करा जाय ताहा सिखिबा एथि पई प्रथमे तुमे पाराग्राफ को सिलेक्ट करो सिलेक्ट करिया पई कंट्रोल प्लस ए बटन को दबाओ एहा द्वारा तुम्हारा पाराग्राफ सिलेक्ट होई जिवो एबे
तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को वीडियो रे देखाई थिया भली हाइलाइटिंग ऑप्शन पाखो को नियो एवं सेठारे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन को गोटे थरो क्लिक करो। ताहा मध्यरो निजो इच्छा अनुसार गोटे कलर सिलेक्ट करो एवं ताको गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें सिलेक्ट करथिबा पाराग्राफ हाइलाइटिंग कलर होई जिवो। जेमिती कि तुम्हें समस्ते जानी छो कौनसी लाइन किंबा पाराग्राफ को फॉर्मेट करिबा पई तुमको प्रथमे सही लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करिबा पई हेबो। आउ सिलेक्ट करिबा पई टचपैड किंबा माउस किंबा एरो कीज किंबा शॉर्टकट कमांड रो व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान बैकग्राउंड कलर को केमिती चेंज करा जाए ताहा सिखिबा। आमे बैकग्राउंड कलर एवं हाइलाइटिंग कलर को टेक्स्ट रो पछरे कलर चेंज करिया पई व्यवहार करू किंतु दुईटी माध्यम मध्य रे गोटिए छोटो पार्थक्य रही छि। हाइलाइटिंग कलर द्वारा तुम्हें जो पर्यंत टेक्स्ट लेखिछ ताहा को सिलेक्ट करी ताहार बैकग्राउंड रो कलर चेंज करी परिबो किंतु बैकग्राउंड कलर व्यवहार द्वारा पूरा पेज किंबा पाराग्राफ रो बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाई थाए एवं एथिरे तुमको कौनसी टेक्स्ट किंबा लाइन को सिलेक्ट करबा को पड़ी न थाए। केवल तुमको सही ठारे कर्सर रखिबा को हुए जेउ ठारे तुमको बैकग्राउंड कलर चेंज करबा को अछि। एही वीडियो को मन देई देख एवं वर्तमान बैकग्राउंड कलर को व्यवहार किपरि करा जाए सिखो। एबे एही वीडियो देखि आमे बैकग्राउंड कलर को किपरि चेंज करा जाए ताहा सिखिबा। एथिपई तुमको प्रथमे तुम्हारा टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करिया पई होई थाए जहार बैकग्राउंड कलर तुम्हें चेंज करिया पई चाहुचो। सिलेक्ट करिया पई वीडियो रे देखाई थे भली कंट्रोल ए बटन को दबाओ जहा द्वारा तुम्हारा पाराग्राफ सिलेक्ट होई जिवो। एबे बैकग्राउंड कलर को चेंज करिया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार रे थिबा बैकग्राउंड ऑप्शन को नियो एवं सेठारे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन को गोटिए थर क्लिक कर जहा द्वारा तुम आगरे विभिन्न प्रकार कलर ऑप्शन आसी जिवो। सेठारु तुम्हें गोटिए कलर बाछ एवं ताकु क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा पाराग्राफ रो बैकग्राउंड कलर चेंज होई जाइछि जों भली वीडियो रे देखा जाइछि। आमे आजिरो क्लास एही ठारे शेष करिबा। वर्तमान तुम्हें माने राइटर रो फाइल को बंद कर। जदि तुमको बंद करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तबे एही वीडियो को देखो एवं सिखो। एबे आमे आमर राइटर फाइल को किपरि क्लोज करा जाए एही वीडियो देखि सिखिबा। एथि पई प्रथमे तुम्हें तुमर कर्सर को क्रॉस भली देखा जाथिया बटन पाखो को नेकि जाओ जेउं भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं निजर माउस किंबा टचपैड द्वारा एहा उपरे गोटिए थरो क्लिक कर। तुम आगरे गोटिए बॉक्स आसी जिवो जेउं भली वीडियो रे देखि पारुछो सेथिरे तीनोटी ऑप्शन अछि सेव डिस्कार्ड एवं कैंसिल। आज आमे आमर फाइल को सेव करिबा नाही तेणु तुम्हें डिस्कार्ड ऑप्शन उपरे गोटिए थरो क्लिक कर। एहा द्वारा तुमर फाइल टी क्लोज होई जिवो। तापरे तुमर कंप्यूटर को बंद कर। आजिरो क्लास रे तुम्हें फॉर्मेटिंग टूल बार विषय रे अधिक किछि सिखिलो जेपरी पाराग्राफ को हाइलाइट करिबा सिखिलो बैकग्राउंड कलर लेखार कलर को चेंज करिबा बोल्ड इटालिक अंडरलाइन अलाइनमेंट जेपरी लेफ्ट अलाइनमेंट राइट अलाइनमेंट सेंटर अलाइनमेंट एवं जस्टिफाई अलाइनमेंट एवं बुलेट एवं नंबरिंग विषय रे मध्य सिखिलो। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।